एक बार एक छोटा ड्रैगन था, लेकिन डोडो की सबसे बड़ी समस्या थी। वह हर समय चीखता था, अथू। आग बाहर आई, अथू। बुलबुले बाहर आए, अथू। और नहीं, चक्रियां बाहर आई। गांव वाले हंसते और ताली बजाते थे, क्योंकि डोडो की चीखें दुनिया को शानदार बनाती थीं। हर कोई उसे पसंद करता था। लेकिन एक दिन एक समस्या आई। डोडो की चीखें अब खतरनाक हो गईं। गांव वाले डर गए। क्या डोडो अपने सामर्थ्य को नियंत्रित कर पाएगा? उसने सोचा और ध्यान किया, और फिर उसने खुद को पाया। उसने अपनी चीखें को नियंत्रित किया। अब इसकी चीखें खुशियां लाती थीं, और उस दिन से डोडो को जाना गया सबसे खुश चीखने वाला ड्रैगन।